हे गाइस, वेलकम टू माय न्यू वीडियो। तो आज हम एक ग्राइंडर मशीन को रिपेयरिंग करेंगे, तो शुरू करते हैं। तो इस वीडियो को शुरू करने से पहले आप लोग मेरा चैनल को सब्सक्राइब करें। तो मेरा चैनल का नाम है जीत इलेक्ट्रिकल। इसके अंदर तो कार्बन ही नहीं है, इसको लगा के देखें, उसके बाद देखते क्या होती है। ठीक है। ज़्यादा आदत नहीं है, ज़्यादा करता भी है।